ये आज मैं आपके लिए दुनिया का ताकतवर कहवे की रेसिपी लेके आया हूँ। जो 2 कदम भी नहीं चल सकते वो भागने लगेंगे। इस कहवे से यूरिक एसिड नॉर्मल होगा, बल्कि वजन भी कम होगा और शुगर की सतह को नॉर्मल करेगा और पूरे जिस्म की दर्दों को ये 5 दिन के अंदर ख़त्म कर देगा। घर के किचन की सस्ती चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए ये ताकतवर कहवा हम बनाएंगे। ये कहवा आप इस्तेमाल करें, ये कहवा आपकी ज़िंदगी और सेहत बदल के रख देगा। इसमें क्या चीज़ कितनी डलनी है और इसका बनाने का क्या तरीका, आपने शुरू से लेकर आखिर तक मेरी वीडियो को वॉच करते हुए सिर्फ एक मरतबा आपने ये कहवा अपने घर में बनाना है। आज आपके दिल से दुआएं निकलने वाली हैं। आए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों अरबों दुरूदो सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मैं हूं तारिक जावेद, आप देख रहे हैं दादा तारिक रेसिपीज़। जी आज का ताकतवर और जानदार कहवा बनाने के लिए मैंने चूल्हे की फ्लेम को ऑन कर लिया है और आंच को मैंने मीडियम रखा है। ऊपर सॉस पैन रख लिया है। अब इसमें नाप के मैं 4 गिलास पानी डाल दूंगा। बिस्मिल्लाह। ये 2 गिलास और ये 2 गिलास, 4 गिलास में पानी डालूंगा। 4 गिलास पानी डालने के बाद इसका पहला उबाल आएगा। जैसे इसमें क्या चीज़ें डलनी है वो आपने तरतीब से नोट कर लेनी है और एक मरतबा आपने ये कहवा अपने घर में बनाना है। आज आपके दिल से दुआएं निकलने वाली हैं। आपको जो प्लेट में चीज़ें नज़र आ रही हैं, ये एक तरफ ये मेथरे हैं और दूसरी तरफ ये मेथी दाना है। ये आपने थोड़ा सा नोट कर लेना है। इन दोनों चीज़ों की अफादियत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये मेथरे हैं जो हम खाने में और अचार में इस्तेमाल करते हैं और ये मेथी दाना, ये बारीक बारीक आपको जो दाने नज़र आ रहे हैं, ये थोड़े से महंगे होते हैं, लेकिन आपने पंसार की दुकान से या स्टोर की दुकान से आपने ये मेथरे नहीं ले लेने, आपने ये मेथी दाना लेना है। ये आपने बात को नोट कर लेना है। मैं चम्मच के ज़रिए आपको बिल्कुल करीब से भी आपको चेक करवा रहा हूँ। अल्लाह पाक ने इसमें बहुत ज़्यादा ताकत रखी है। ये बारीक जो आपको दाने नज़र आ रहे हैं, ये कमर दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और शुगर के लिए ये किसी नेमत से कम नहीं है। मेथी दाना हड्डियों को मजबूत बनाता है और आयरन की कमी को पूरा करता है, मैदे को ताकत देता है और मोटापे को ख़त्म करता है। कमर दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, लकवा फालज के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, तिली के वर्म को तहलील करके रख देता है, घर की इस्लाह करता है और रेशा जो हाथ पाँव कपकपाते हैं उसके लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है और ये हर तरह की कमज़ोरी के लिए बहुत ही ताकतवर चीज़ है। और मेथी दाना जिस्म में खून को बढ़ाता है और शुगर को बहुत कंट्रोल करता है और मेथी दाना खुश्की और सिकरी को जड़ से ख़त्म कर देता है। जी पानी को उबाल आना शुरू हो गया है और जैसे ही पहला उबाल आए आपने 1 खाने का चम्मच ये आपने मेथी दाना डाल देना है और मेथी दाना डालने के बाद इसे मैं अच्छे तरीके से मिक्स करूंगा। जो प्लेट में आपको चीज़ नज़र आ रही है ये कलवंजी है और इसमें अल्लाह पाक ने बहुत ही ताकत और ग़िज़ाइयत रखी है। कलवंजी खाने से बदन की खुश्की दूर होती है, नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और सर दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और प्यारे नबी हज़रत मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कलवंजी में मौत के अलावा तमाम बीमारियों का इलाज है। पट्ठों की ताकत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, कमर दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जोड़ों के दर्द के लिए और तजाबियत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। यूरिक एसिड को नॉर्मल करने में बहुत फ़ायदेमंद है और मोटापे को ये ख़त्म कर देते हैं। कलवंजी कैंसर के बचाव के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, फेफड़ों को ताकत देता है और पूरे जिस्म की दर्दों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और ये ब्लड प्रेशर और शुगर वालों के लिए ये अनमोल तोहफ़ा है। अब इसमें जो दूसरी चीज़ जाएगी, ये आधे खाने का चम्मच मैंने कलवंजी ली है और इसकी मैंने अफादियत आपको बता दी है, ये डाल दूँगा। जब आपको जो प्लेट में चीज़ नज़र आ रही है ये सौंफ है और मैंने ये ग्रीन कलर की सौंफ ली है। तो आपने पंसार की दुकान से या किसी अच्छे स्टोर से आपने ये ग्रीन कलर की सौंफ ले लेनी है। ये देसी सौंफ कहलाती है, तो आपने ये देसी कह के लेनी है और मैं चम्मच के लिए आपको थोड़ा सा करीब से भी चेक करवाता हूँ। ये देखिएगा, वो सौंफ मोटापे के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, बदहज़मी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जिन्हें हर वक्त गैस रहती है और तजाबियत रहती है उनके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। और नज़र के लिए और दिमागी कमज़ोरी के लिए ये किसी नेमत से कम नहीं है। पेट दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और सांस की जिन्हें तकलीफ़ रहती है उनके लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है और जिन्हें जोड़ों का दर्द रहता है उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जिनकी मुंह में बदबू रहती है उनके लिए सौंफ बड़ी अच्छी चीज़ है और दिमाग को ये पुरसकून बनाती है और ये कील मुहासों को ख़त्म करती है और सौंफ मसाने की कारकर्दगी को बेहतर करती है और सौंफ मसाने की पथरी को निकालने में मदद देती है। इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं और आपने कोशिश करनी है कि देसी सौंफ लें और किसी अच्छी दुकान से लें। और 1 खाने का चम्मच ये सौंफ है, ये डाल दूँगा। ताकतवर और जानदार कहवे में जो अगली चीज़ जाएगी ये ज़ीरा है और सफ़ेद ज़ीरा मैंने ली है। ये भी आपने अच्छी दुकान से सफ़ेद ज़ीरा लेना है
और अल्लाह पाक ने इसमें बहुत ज़्यादा ग़िज़ाइयत रखी है। आयरन बहुत ज़्यादा पाया जाता है, कॉपर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, कैल्शियम बहुत ज़्यादा पाई जाती है ज़ीरे में, और ये पोटाशियम, मैग्नीशियम और जिंक बहुत मिकदार में पाया जाता है इसमें। और इसमें विटामिन सी बड़ी मिकदार में पाई जाती है। और ये मैदे की गैस के लिए और मैदे की वर्म के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैदा जिगर और आंतों को क़ुव्वत बख्शता है और बलगम को ख़त्म करता है और वर्मों को तहलील करता है, फेफड़ों को ताकत देता है। ज़ीरा के बाकायदा इस्तेमाल से आप अपनी नींद को पुरसकून बना सकते हैं। ज़ीरे के इस्तेमाल से मुख्तलिफ़ किस्म के कैंसर से महफूज रहता है। इसमें अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा ग़िज़ाइयत ताकत रखी है। जानदार कावे में हम इसका भी इस्तेमाल करें। एक खाने का चम्मच ये ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा, और इसकी भी मैंने बहुत अफादियत आपको बताई है और बहुत ही ताकतवर चीज़ है, ये डाल दूंगा। और 2 अदद मैंने छोटी इलायची ली है, इनके मुंह खोल दिए, ये डाल दूंगा। और ये तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करूंगा और मिक्स करने के बाद इसमें 5 से 6 मिनट के लिए हल्की आंच पे इसे पकाऊंगा ताकि तमाम अर्क और जूस इस पानी में आ जाए। जो मुझे अपने ताकतवर और जानदार कावे को पकाते हुए 5 से 6 मिनट हो गए हैं और ये अच्छी तरीके से ये कावा हमारा पक चुका है और इन तमाम चीज़ों का अर्क और जूस ये इसमें निकल चुका है और ये बेहतरीन हमारा ये कावा तैयारी के मराहल में आ चुका है। मैंने इसमें 4 कप पानी डाले थे और ये पक के 3 कप ये कावा रह चुका है। अब ये चूल्हे की फ्लेम को मैं ऑफ़ कर दूँगा और ये बेहतरीन हमारा ये कावा तैयार हो चुका है। इसे पीने का क्या तरीका है वही मैं आपको बताऊंगा। जो शुगर के मरीज़ हैं वो इसमें ना चीनी डालेंगे, ना मिश्री डालेंगे, ना गुड़ डालेंगे, कोई चीज़ नहीं आपने डालनी। चीनी ना भी डालें तो फिर भी ये बहुत ही मज़ेदार ये कहवा है। अब ये हमारा ताकतवर और जानदार कहवा है, यह मैं एक कप में डाल लूँगा। आप ये बना के पिएगा, इंशाल्लाह आपके दिल से दुआएं निकलने वाली हैं। और मैंने आज के ताकतवर और जानदार कहवे को ये कप में डाल दिया है। अब आधा लेमू है, इसका रस निचोड़ दूंगा इसमें। आप लेमू लाजमी निचोड़िएगा, इसका बहुत ही कमाल का जायका आएगा। सेहत के लिहाज से ही बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। और आज के ताकतवर और जानदार कहवे को मैं बिल्कुल करीब से आपको चेक करवा रहा हूँ। ये आप पिएगा, ये पूरे जिस्म में सुख और चैन पैदा कर देने वाला ये कहवा है। इसकी बेहतरीन जो टाइमिंग है, आप सुबह नाश्ता और दोपहर खाने के दरमियान ये आप 1 कप पी लीजिएगा और इसे आप डेली भी पी सकते हैं। अगर आप रात को पीना चाहें तो फिर आपने खाने के बाद तकरीबन आधा घंटा या घंटे के बाद आपने ये 1 कप पी लेना है। फिर आप देखिएगा कि पूरे जिस्म में कैसे सुख और चैन पैदा हो जाता है। अगर ये मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें और साथ जो घंटी का बटन है उसे आप लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अब अपने भाई तारिक को इजाज़त दें, इंशाल्लाह मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हूँगा। अब अपने भाई तारिक को इजाज़त दें, इंशाल्लाह मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हूँगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।